الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى برادران اسلام معزز حاضرین محترم بزرگوں اور دوستوں عزیز چھوٹے پیارے بچوں اس دنیا کی آپ عارضی اور فانی زندگی میں ہر ایک انسان اس کو جو کچھ مال و دولت اور ناز و نعمت حاصل ہو چاہے وہ کسی بھی برادری سے تعلق رکھتا ہو کسی بھی قوم اور کسی بھی خطے کا رہنے والا ہو کافر ہو مجوسی ہو یہودی ہو یا عیسائی ہو اس کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ اپنی سعادت اور نیکبختی اپنی خوش قسمتی اسی میں سمجھتا ہے کسی کے پاس بہت زیادہ مال و دولت ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ میری یہ جائیداد میری یہ دولت میرا یہ خزانہ یہ میرے لیے باعث شرف ہے باعث عزت ہے اور یہ میرے لیے باعث سعادت ہے کسی کے پاس بہت اونچا خاندان ہے بڑے اونچے حسب و نسب والا ہے معاشرے میں اس کی بہت زیادہ پذیرائی ہے اور اس کی ہر دل عزیزی اس کو حاصل ہے تو وہ اپنے آپ کو اسی میں خوش قسمت اور سعادت مند محسوس کرتا ہے کوئی ہمیشہ صحت مند اور تندرست رہتا ہے اس کا جسم کبھی لاغر نہیں پڑتا وہ کبھی کمزوری کا بیماری کا شکار نہیں ہوتا تو اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں بہت بڑا خوش قسمت ہوں اور میں ہی بہت بڑا سعادت مند ہوں اور نیک بختی میرے اندر پائی جاتی ہے کوئی معاشرے کے اندر بہت زیادہ زمین و جائیداد والا ہو حسب و نسب والا نہیں ہے اونچے خاندان سے نہیں ہے اس کا ماضی لوگوں نے اس کو دھتکارا اور آج اللہ نے اس کو اتنا نوازا کہ اونچے اونچے محل نما عمارتیں تعمیر کروا کر کے اور اپنے ارد گرد اپنے چاہنے والوں کی بھیڑ اکٹھا کر کے وہ اپنا اسٹیٹس سماج میں قائم رکھنا چاہتا ہے اور اسی میں وہ اپنے آپ کو خوش قسمت نیک بخت اور سعادت مند محسوس کرتا ہے میرے بھائیوں یہ سعادت مندی یہ نیک بختی یہ خوش قسمتی یہ کس چیز میں ہے فرعون اس نے اپنی سعادت اور نیک بختی کس چیز میں تلاش کی اپنی بادشاہت میں ایک ایسی بادشاہت جس کے اندر ایمان نہیں تھا
बगैर ईमान के, बगैर अमल सालेह के उसने सआदत और नेकबख्ती को तलाश किया और उसने अना रब्बुकुमुल आला का दावा किया कि मैं ही तुम्हारा सबसे बड़ा परवरदिगार हूँ, और अपनी कौम के लोगों को जमा किया और ये आवाज़ लगाई, वनादा फिरऊनु फी कौमी या कौमी अलैस ली मुल्क मिस्र वहाज़िहि अन्हार तजरी मिन तहती, ऐ मेरी कौम के लोगों, क्या ये मिस्र की बादशाहत का मैं मालिक नहीं हूँ और ये महल के नीचे से जो नहरें जारी हैं क्या मैं इसका मालिक नहीं हूँ? अफला तुबसिरून, क्या तुम्हें नहीं दिख रहा? जब जादूगरों की जादूगरी काम ना आई और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से उन जादूगरों के जादू को तहोबाला कर दिया जिनके मुकाबले के लिए फिरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बुलवाया था, तो वो जादूगर ये कहने पर मजबूर हो गए कि हम मूसा और हारून के रब पर ईमान लाए। तो फिरौन ने उन जादूगरों से कहा, आमन तुम कबला नादना लकुम, मेरी इजाज़त के बगैर तुम ईमान कैसे लाए? मैं तुम्हारा रब हूँ, मैं तुम्हारा पालनहार हूँ, मैं तुम्हारा मुरब्बी हूँ, मैं ही तुम्हारा माबूद हकीकी हूँ। और उसने यहाँ तक कह दिया, मा आलिम तो लकुम मिन इलाहिन गैरी, मैं माबूद हकीकी तुम्हारे लिए अपने अलावा किसी को समझता ही नहीं। उसका अंजाम क्या हुआ? उसका अंजाम यही हुआ जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दूसरी जगह इरशाद फरमाया, फ़ाख़ज़हुल्लाहु नकालल आखिरति वल उला, अल्लाह ने उसको दुनिया और आखिरत दोनों के आदाब में दबोच लिया, गिरफ्तार कर लिया। और वयौम अन्नार युअरदून अलैहा गुदुवन व अशिया, दूसरी जगह फरमाया सुबह शाम आग का आदाब उस पर पेश किया जाता है, वयौम तक़ूमुस सआतु अदखिलु आला फिरऊन अशद्दल आदाब, और जिस दिन क़यामत कायम होगी, वकू पदीर होगी, उस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से ये ऐलान किया जाएगा, अदखिलु आला फिरऊन अशद्दल आदाब, आले फिरऊन को सख्त तरीन आदाब में गिरफ्तार कर दो। आले फिरौन से मुराद सिर्फ फिरौन और उसके उस ज़माने के उसकी कौम के लोग नहीं थे जो फिरौन के मुत्तबईन और पैरोकार मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाने वाले थे, ये कयामत तक आने वाले जो उसके नक्श कदम पर चलेगा उसके लिए ये हुक्म है, अदखिलु आला फिरौन अशद्दल आदाब, आले फिरौन को सख्त तरीन आदाब में गिरफ्तार कर दो और उनके ऊपर भी सुबह शाम आग का आदाब पेश किया जाएगा। कारून जिसके ख़जाने की चाबियां कुंजियां इतनी ज़्यादा उसके ख़जाने की कुंजियां हुआ करती थी कि उसके उठाने वाले उसको उठाने से कासिर रहते थे, थक जाते थे उठाने से। उसने ये दावा किया, वो समझता था कि ये मेरे अपने कमाई का, मेरी अपनी सलाहियत का और मेरे अपने तजुर्बे का ये सब कुछ हासिल करता है जो कुछ मुझे मिला है माल दौलत। और उसने उस माल दौलत में अपने ख़जाने में और ऊंचे ऊंचे महल जो पहाड़ों को तराश करके वो बनाते थे, वतन हितून मिनल जिबाली बुयूता, पहाड़ों को तराश करके जो घर और महल तामीर करते थे उसमें वो अपनी सआदत मंदी और नेकबख्ती तसव्वुर करता था और अकड़ कर चलता था। उसकी कौम के नेक लोगों ने, बाशऊर अकलमंद लोगों ने उसको समझाया, ला तफरह इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरीहीन, ज़मीन में अकड़ कर न चल। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इन्नका लन तखरिकल अर्दा वलन तबलुगल जिबाल तूला वला तमशी फिल अर्दी मरहा, ज़मीन में अकड़ कर इतरा कर न चल, इन्नका लन तखरिकल अर्दा वलन तबलुगल जिबाल तूला, ज़मीन को न तुम फाड़ सकते हो और न ही पहाड़ों की बुलंदी तक तुम्हारी कदोकामत हो सकती है, न पहुँच सकते हो। तो उसकी कौम के लोगों ने समझाया, ला तफरह इन्नल्लाह ला युहिब्बुल फरीहीन, ज़मीन में अकड़ कर न चल, ये माल दौलत पर इतना ज़्यादा इतरा मत, घमंड न कर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे इतराने वाले और ऐसी माल दौलत पर जो कुछ अपने आप को अपने को सर्टिफिकेट देकर वो इतराए, घमंड करे, ऐसे लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन पसंद नहीं किया करते। तो उसका अंजाम किया हुआ कारून का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे भी उसका नक्शा खींचा, फ़खसफ़ना बिही व बिदारिहिल अर्द, हमने कारून को उसके उसकी बस्तियां समेत उसके घर महल्लात समेत उसको ज़मीन में धसा दिया। और हदीस में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहीहैन की रवायत में, वह जो भी टखने से नीचे
अपना पैजामा एजारबन लटकाएगा, टखने से नीचे लटका कर तकब्बुर करते हुए ज़मीन पर अकड़ कर चलेगा। वह यतजलजलु फिल अर्दि इला यौमिल क़ियामा, तो वह क़यामत के कायम होने तक ज़मीन की गहराइयों में, उसके दलदल में धंसता ही चला जाएगा। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का अज़ाब क़ारून और उसके मुत्तबईन को मिलने वाला है और मिल रहा है। वलीद बिन मुग़ीरा, जिसको 10 बेटों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नवाजा और वह ये समझता था कि ये 10 बेटे ही मेरे लिए सब कुछ है, मेरे लिए सआदतमंदी और नेकबख्ती की अलामत है और खुशकिस्मती का सर्टिफिकेट, और अपने को ज़ामिन समझता था, अपने को खुशकिस्मती का सर्टिफिकेट देता था। जब किसी महफिल में जाता, 5 बेटे को अपने दाएं जानिब और 5 बेटे को अपने बाएं जानिब बिठाया करता था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह मुदस्सिर में उसका नक्शा खींचा, ज़रनी वमन खलक्तु वहीदा वजअलतु लहु मालम ममदूदा वबनीन शुहूदा वमहदतु लहु तमहीदा थुम्मा यत्मउ अन अज़ीद कल्ला इन्नहु काना लिआयातिना अनीदा। ज़रनी वमन खलक्तु वहीदा, आप मुझे और जिसको मैंने अकेला तने तन्हा पैदा किया है उसका और मेरा मामला छोड़ दीजिए, रास्ते से हट जाइए। उसको मैंने 10 बेटों के साथ इस दुनिया में नहीं पैदा किया। ज़रनी वमन खलक्तु वहीदा वजअलतु लहु मालम ममदूदा, और उसको हमने बेबहा माल और दौलत से नवाजा। वो बनी न शहूदा, हाजिर बाश बेटों से नवाजा। वमहदतु लहु तमहीदा, दुनिया जहान की नेमत हमने उसको दोगुनी चारगुनी बढ़ा करके उसको दी। तुम मयत्मउ वनादीद, बावजूद इसके वो ये समझता है कि मैं उसे और ज़्यादा दूंगा, अब हरगिज़ उसको मज़ीद मुझे देने की और कोई चाहत नहीं। कल्ला इन्नहु कान ली आयातिना अनीदा, हरगिज़ नहीं, वो हमारी आयतों के साथ गर्दन अकड़ाने वाला था, सरकशी करने वाला था, मुँह मोड़ने वाला था। आगे फरमाया, सउसलीही सकर, हम उसका अंजाम जो अपनी सआदत और नेकबख्ती को ईमान और अमल सवाले में न तलाश करे, उसका अंजाम यही है। सउसलीही सकर, हम उसको सकर नामी वादी में दाखिल करेंगे। वमा अदराका मा सकर, और तुझे क्या पता ये सकर नामी बला मुसीबत किस चीज़ का नाम है, ये कौन सी बला और मुसीबत है। ला तुबकी वला तदर, ये सकर क्या है, आगे फरमाया ला तुबकी वला तदर, ये सकर जहन्नम आग, ये ऐसा अजाब होगा जो न तो बाकी रखेगी न छोड़ेगी, न चैन से जीने देगी न मरने देगी। लवाहतुल बशर, चमड़ी को झुलसा देने वाली ये आग होगी। अलैहा 19, इस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन के 19 फरिश्ते मुतय्यन हो गए उसकी निगहबानी के लिए, जो उसे एक लम्हा के लिए भी उस आदाब के मदा चखने से वो हिल नहीं सकता, उससे हट नहीं सकता। मेरे भाइयों, ये सआदत और नेकबख्ती किन चीज़ों में पाई जाती है और इसको हमें कहाँ तलाश करना चाहिए, आप ज़रा गौर कीजिए। जो आयत करीमा आप हजरात के सामने तिलावत की गई, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, वमन अअरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दनका, जो हमारे ज़िक्र से, हमारे कुरान से, हमारे रसूलों की दावत से और हमारे दिए हुए ज़ाब्ते ज़िंदगी से मुंह मोड़ेगा, सरकशी करेगा, उसका इनकार करेगा और उसमें अपनी सआदत और नेकबख्ती को तलाश नहीं करेगा, और इसके अलावा मावरा इसके दूसरी चीज़ों में वो अपने आप को सआदतमंद और खुशकिस्मत समझेगा और अपने आप को कामयाबी का सर्टिफिकेट देगा। फ़इन्न लहू मईशतन दनका, तो ऐसे लोगों के लिए तंग दुश्वार गुजार ज़िंदगी होगी। फ़इन्न लहू मईशतन दनका, तो ऐसे लोगों के लिए तंग ज़िंदगी होगी। वनहशुरहु यौमल क़ियामति अमा, और हम कल क़याम बरोज़ क़यामत उसे अंधा बनाकर, नाबीना बनाकर उठाएंगे। बावजूद इसके वो कहे قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا, बावजूद इसके कि मैं दुनिया में देखता भालता था, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या ये गुहार लगाएगा, बारेगा तूने मुझे अंधा बना कर क्यों उठाया, मैं तो दुनिया में देखता भालता था। قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से उसको यह जवाब दिया जाएगा, इसी तरह तुम्हारा मामला दुनिया में था, हमारी आयतें, हमारी निशानियां, हमारे रसूल, हमारा पैगाम लेकर तुम तक पहुंचे थे, तौहीद और रिसालत का, ईमान और अमल सवाले का, जिसको तुमने ठुकराया और उसको तुमने अपनी दुनियावी ज़िंदगी में भुला दिया और इस तरह मगन होकर ज़िंदगी गुजारी,
गोया कि तुम्हें हमारे पास लौट कर आना ही नहीं था, और गोया कि तुम्हें ये तसव्वुर ही नहीं था कि ये क़यामत भी कायम होने वाली है। वो कदाली कल यौम तुंसा, आज भी उसी तरह तुम्हें भुला दिया जाएगा जिस तरह तुमने इस दुनिया भी अपनी दुनियावी ज़िंदगी में हमारे पैगामात को, हमारे रसूलों को, हमारी दावत तौहीद और रिसालत को भुला दिया। ईमान और अमल सवाले से हटकर अपनी ज़िंदगी गुजारी, आज तुम्हें उसी तरह यहाँ पर भी भुला दिया जाएगा, और तुम्हारा अंजाम सिर्फ और सिर्फ आग होगा, जहन्नम होगी, और तुम्हारी बिनाई भी छीन ली जाएगी। तो ये ईमान और अमल सवाले के बगैर सआदतमंदी और नेकबख्ती और कामयाबी का तसव्वुर करना ये महाल है, ये हरगिज़ हो ही नहीं सकता, नामुमकिन है। हज़रत यूनुस बिन मत्ता अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जब वो मछली के पेट में गिरफ़्तार हुए, तीन किस्म की तारीकियों में गिरफ़्तार हुए, मछली के पेट की तारीकी, समुंदर की तारीकी और रात की तारीकी, उन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन से क्या दुआ की और अपनी सआदत और नेकबख्ती को कहाँ तलाश किया, आइए हम इसको भी देखते हैं। उन्होंने कहा और अल्लाह रब्बुल आलमीन से उन्होंने दुआ फरमाई, रब इन्नी ज़लमतु नफ्सी फ़ग़फ़िरली, रब्बुल आलमीन मैंने अपनी जान पर अपने नफ्स पर जुल्म किया है, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, कहा कि तेरे अलावा कोई माबूद बरहक माबूद हकीकी है ही नहीं, सुबहानक तेरी ज़ात हर किस्म के ऐब से, हर किसी किस्म के नक्स से पाक है, तेरी ज़ात हर कमी से पाक है, तू मुकम्मल है, तू पाक है, तू शिर्क से पाक है, तू हर एक बनावट, हर एक चीज़ बनाने में तेरी बनावट मुकम्मल है, उसमें कोई कमी नहीं है, तू तेरी ज़ात सरापा पाक है, सुबहानक हम तेरी पाकी और बुजुर्गी बयान करते हैं, इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, असल में गुनहगार तो मैं ही था, अपनी नफ्स पर जुल्म करने वाला तो मैं ही था। गुनाह का एहसास हुआ, अल्लाह रब्बुल आलमीन से सच्चे दिल से तौबा की और अपनी सआदत और नेकबख्ती अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत में, उसकी बादशाहत में और उसके पावर में तलाश की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको नजात दिया। गुज़िश्ता लोगों के बारे में आपने सुना उनका अंजाम क्या हुआ, जिन्होंने सआदत और नेकबख्ती को उसके दूसरे रास्ते से तलाश किया जहाँ तलाश करने का हुक्म नहीं दिया गया। ये हमारे अंबिया अलैहिस्सलाम हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन के बुज़ुर्ग और मुत्तकी परहेजगार बंदे हैं, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी और अपनी सआदत और नेकबख्ती को कहाँ तलाश किया, उसे आप उसमें गौर करिए। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब मक्का छोड़कर हिजरत मदीना के लिए हिजरत पर रवाना हुए, हिजरत के सफ़र पर आप निकले, तो गारे सौर में जब आपने पना ली तो दुश्मन आपके बिल्कुल पैर के नीचे खड़े हुए थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को खौफ लाइक हुआ, उनको घबराहट लाइक हुई, कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अगर दुश्मन अपनी निगाह ऊपर देख लें तो वो हम उन्हें नज़र आ जाएंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तहज़न इन्नल्लाह माना, ऐ अबू बकर गम न कर, अल्लाह हमारे साथ है। मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के चंगुल से जब आज़ाद हुए और बनी इसराइल को लेकर फिरौन से आज़ाद करवा कर जब वो निकले सफ़र पर, तो सामने देखा समंदर आ गया, सफ़र करते करते आगे दर समंदर है, अब उधर रास्ता है ही नहीं, किधर जाएं। तो उनकी कौम के लोगों ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, इन्ना लमुद्रकून, अब तो हम पकड़ लिए जाएंगे, अब तो हम गिरफ़्तार कर लिए जाएंगे। क़ाला कल्ला इन्ना मअय्या रब्बी सयहदीन, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी सआदत और नेकबख्ती की कहाँ तलाश की, कहा कि हरगिज़ नहीं, मेरा परवरदिगार मेरे साथ है, वो अनकरीब मुझे ज़रूर रास्ता दिखलाएगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से समंदर दो पहाड़ की तरह रास्ता उसने बना दिया, और वो और उनके साथी मूसा अलैहिस्सलाम सब उस रास्ते से उबूर कर गए, पार कर गए, और फिरौन जब आया उसने देखा ये मेरे मौजदे और मेरी करामत से समुंदर ने मेरे लिए रास्ता बनाया, उसने वहाँ पर भी अपनी सआदत मंदी और नेकबख्ती को उसने तलाश किया ऐसी चीज़ में जिसका वो मुस्तहिक नहीं था, जो उसे ज़ेबा नहीं देती थी। तो वो चला, बीच रास्ते में जब पहुँचा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने समंदर को हुक्म दिया, वो अपनी पहली हालत पर वापस आ गया, वो गर्क़याब हो गया। तब उसको होश आया
और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का कानून अटल हकीकत है। जब इंसान इस दुनिया से जाने लगता है तो वो जो कुछ उसके आँख के पर्दे से छुपा ली गई थी वो सारी चीज़ें उसको नज़र आ जाती हैं। वो हकीकत को वो देख लेता है और उसकी आँख पर जो पर्दा पड़ा हुआ था वो पर्दा उसकी आँख से हटा लिया जाता है, और जो रूह कब्ज करने वाले फरिश्ते होते हैं वो फरिश्ते भी उसको नज़र आ जाते हैं। तो फिरौन को हकीकत का एहसास हुआ, उसने अपनी आँखों के सामने अपना अंजाम देखा, तब उसको एहसास शुऊर हुआ, तब उसने कहा आमंतु बिरब्बी मूसा व हारून, मैं मूसा और हारून के रब पर ईमान ले आया। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा आल आना वक़द असईत, अब तुम्हारी बुद्धि ठिकाने आई है, तुम्हें होश आया है, जिंदगी भर मेरी नाफरमानी कर लिया, इम्तिहान का जो वक्त था वो ख़त्म हो गया, अब इसके बाद सिर्फ और सिर्फ रिज़ल्ट और उसका नतीजा सुनाना है, अब तुम्हें और ज़्यादा मौका नहीं दिया जाने वाला। उसने गिड़गिड़ाया जब उसने कहा आमन तो बिरब्बी मूसा व हारून, जब उसने नदामत भरे लहजे में ये लफ्ज़ निकाला अपनी ज़बान से, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम वहाँ मौजूद थे, उन्होंने उसके मुँह में उठाकर समुंदर की मिट्टी डाली कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत जोश न मारे। सिलसिला सैया की सही रवायत अल्लाह अल-अल्बानी ने इस हदीस को सही करार दिया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत जोश न मारे, इस डर से जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उसके मुँह में मिट्टी ठोस दिया और उसका अंजाम भी वही हुआ जो आज तक मिस्र के अंदर, मिस्र के अहराम में, मिस्र के म्यूज़ियम में वो मौजूद है। मेरे भाइयों, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी सआदत ने एक वक्ति अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत और उसके पावर में तलाश की, और आपने वो वाकया इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह का बारह सुना होगा। खलीफा मोहतसिम ने जब उनको कोड़े लगवाए, वो कोड़े इतने ख़तरनाक और इतने हैबतनाक लगवाए कि जल्लाद जो मारने वाला था, जो कोड़ा चलाने वाला था, उसने कहा लो जुली दल जमल उलमाद, अगर ये कोड़े ऊँट को लगाया जाता तो ये मर जाता। ये कोड़े हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की जान न ले सके, इसलिए कि उन्होंने अपनी सआदत और नेकबख्ती अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद, अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत और अल्लाह रब्बुल आलमीन के पावर में तलाश की। जब इंसान ईमान और अमल सालेह में पक्का हो, अकीदे में पुख्ता हो, तो उसके जानी दुश्मन अगर उस दुश्मनी पर इस कदर उतर आए, आमादा हो जाएँ, तो उसकी जान लेने के दरपे हो जाए, तो वो उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। यह अल्लाह रब्बुल आलमीन की का मौजज़ा है, ईमान और अमल सालेह की शक्ल में जो उसके मोमिन बंदे के साथ 24 घंटे उसकी निगरानी करता है और उसकी हिफाजत करता है। और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के साथ भी ऐसा ही हुआ, वो कोड़े उनकी जान न ले सके और वो अपने कौल पर अटल रहे, डटे रहे। ये कुरान, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम, अल-कुरान कलामुल्लाह गैर मखलूक। मोहतसिम और उसके ज़माने के लोगों ने ये दावा किया ठहर कि कुरान ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मखलूक है। तो इमाम अहमद बिन रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कुरान ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है, ये उसकी सिफत है, ये अजली और अबदी है। मखलूक की सिफत ये है कि वो एक दिन फना हो जाएगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन की कोई भी सिफत ये फना नहीं होगी। कुरान भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफत और उसका कलाम है, जिस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन हय और कय्यूम है, हमेशा से ज़िंदा है और हमेशा ज़िंदा रहने वाला है, उसी तरह ये कुरान भी हमेशा है, हमेशा रहेगा, ये कभी ख़त्म नहीं होने वाला। आखिर में जब उसकी मौत का वक्त आया मोतसिम का, तो वो उसने ये अशार पढ़े, ये जुमला उसने कहा कि अगर मुझे मालूम होता कि मेरी मौत मेरी जवानी में ही आ जाएगी, मा फ़ालतु लदी मिन ज़ुनूम अल्लदी फ़ालतु, तो मैं वो गुनाह के काम न करता जो मैंने किया। और उसने ये दुआ की या मन ला यदुल मुल्कु इरहम मन ज़ालम मुल्कु, ऐ वो हस्ती वो ज़ात जिसकी बादशाहत को कभी ख़त्म न होने वाली है, तो ऐसे बंदे पर, ऐसे शख्स पर रहम फरमा जिसकी बादशाहत ख़त्म हो गई और ज़ायल हो गई। हारून रशीद जब खलीफा हुआ,
तो उसने दिजला नहर पर एक महल तामीर करवाया और सारे अमसार के लोगों को दावत पे बुलाया। शोरा अदबा सुलहा उलमा सबको बुलाया, सबन उसके तारीफ में कलिमात कहे। आखिर में अबू लताया शायर भी आया और उसने कहा, इश मा बदा लका सालिमन फी दिल्ली शाही कतिल कसूरी, जब तक आपकी आपका मन चाहे, जब तक आप चाहें ये आलीशान महल के साये में ज़िंदगी गुजारिए और ज़िंदगी का आयश व आराम का मज़ा लीजिए। यजरी अलैका बिमा अरदता मिनल गुदूवि माल बुकूरी, और सुबह शाम आपके खादिम आपकी ज़रूरत की चीज़ें आपको मुहैया करते रहेंगे, आप तक पहुँचाते रहेंगे। जब उसने ये जुमला कहा, फ़ैदन नफूस तगरगरत फी ज़फ़ीरी हशरजति सुदूरी, जब रूह सीटी की आवाज़ के साथ नरखरे तक पहुँच जाए, हलक तक पहुँच जाए, सीने से सीटी की आवाज़ के साथ सीने से होते हुए जब वो हलक तक पहुँच जाए, जब रूह निकलने का वक्त हो जाए, फ़हुना का तअलमु मुकीनन मा कुन्ता इल्ला फी गुरूरी, तो उस वक्त आपको यकीन हो जाएगा ये ऐशो आराम वाली ज़िंदगी और ये महल जिसको आपने तामीर करवाया है, ये सब सरासर धोखा था, आप धोखे में थे। तो उसने तीन बार यह अशआर को दोहरवाया, तीनों बार अबुल अताया शायर ने ये अशआर उनको पढ़कर सुनाए। हारून रशीद, उसकी आंखों में आंसू आ गया, वो रोने लगा और उसने हुक्म वापस अपने महल में चला गया और अपने कारीगरों को हुक्म दिया, उसने महल को मुनहदिम करवा दिया, ज़मीं बोस करवा दिया, गिरवा दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन के नेक बंदे अपनी सआदत और नेक भक्ति को ईमान और अमल सवाले में तलाश करते हैं, और जब अल्लाह रब्बुल आलमीन का क़यामत का आखिरत का कुरान का हदीस का ज़िक्र उनके सामने किया जाए तो उनके ईमान में ताजगी पैदा हो जाती है और अपने आप को वो जिला देते हैं, अपने नफ्स को जिला देते हैं, अपने ईमान को ताज़ा करते हैं और अपनी इस्लाह करते हैं। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, इलाल आलमीन तो हम तमाम मुसलमानों को अपनी शहादत और नेक भक्ति ईमान और अमल सालेह में तलाश करने की तौफीक अदा फरमा। अकुल कौली हादा वास्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्ब वास्तग़फिरुहु इन्नहु वल गफूरुर रहीम।